फ्रेंड्स, तो आज हमने तुषा के लिए गिफ्ट लेके आएंगे। आज नहीं, वो तो गुड़गांव से लाए थे। हाँ, तो ये एक टेंट हाउस है और इसका बहुत मन था इसको लेके आने का, और ये 80 रुपीज़ का है। तो इसका अभी ओपन करेंगे। एक्चुअली वाह, ये देखिए ये है, और हमें ये जो इसके साथ ये स्टिक्स आई हुई है, इसके साथ हमें अरेंज करना पड़ेगा इसको। ये तो बहुत ही सुंदर है। तो चलिए इसका टेंट हाउस रेडी करते हैं हम लोग।
हेलो बेबी। उस तरफ से जाओ, उस तरफ से। हेलो रितिशा। May I come in? Yes. Is this Elsa's house? हाँ. Okay. Your house is very beautiful. Thank you. Awesome. Wow. तो आपको ये गिफ्ट कैसा लगा रितिशा? मुझे तो बहुत अच्छा लगा मम्मा। इतना अच्छा गिफ्ट जो लाया मेरी बहन के घर से। ओके बाय बाय। बाय बाय। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के साथ बने रहिए। आपको इस वीडियो को लाइक करना है तो आप कर सकते हैं। शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। बाय बाय। आपको अपने बच्चे के लिए ये लाना है तो आप पहुंच जाओ सीधा।